बालेश्वर जिला बालियापाल ब्लॉक डगरा चौमुख आंबचुआ जुगडिहा धामातपुर को मिसाई 14 खंड गाँवर लोक लुणा जुआर एवं मुख्य समस्या पलटि। सुवर्णरेखा नदी दे यह लुणा जुआर माड़ी जाइछि, फल हजार हजार हेक्टर जमी रे चाष क्षति होगा आशंका देखा देइछि। एहाकु नै चाषी कूल एवं चिंतार रहिछन्ति। अन्यपटे जुआर छाड़ी जाइतिले भी चाष जमीरु लुणा पानी निष्कासन होई पारुनाही। जल निष्कासन में चिंगुड़ी घेरी बाधक साजुवा अभियोग होइछि। किछि दिन पूर्व समुद्रରୁ लुणा जुआर ଏହି ଅଞ୍ଚଳର ଚାଷ ଜମିକୁ ମାଡ଼ି ଆସିଥିଲା। ତେବେ जुआर ଛାଡ଼ିଯିବା ପରେ ମଧ୍ୟ ଏହି ଚାଷ ଜମିରୁ ଜଳ ନିଷ୍କାସନ ହୋଇପାରୁନାହିଁ। ସମୁଦ୍ରରୁ जुआर ପାଣି ଉଠି ଚାଷ ଜମି ଉପରେ ମାଡ଼ିଯିବା ଫଳରେ ପାଖାପାଖି 10,000 ହେକ୍ଟର ଜମିରେ ଚାଷ ଉଜୁଡ଼ିଯିବା ଭୟରେ ଚାଷୀମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ନିରାଶ ଭାବ ଦେଖାଦେଇଛି। बालियापाल ब्लॉक आंबचुआ ठारू कंकड़ापाल पर्यंत सुवर्णरेखा नदी पार्श्व आज को वर्षे हेब शह शह चिंगुड़ी घेरी थिबारु जल निष्कासन समस्या देखा देइछि। एही जमीगुड़िक अत्यंत उर्वर होइथिबारु चाषी माने जमीरु वर्षकर फसल अमल करिथांती। तेबे चलित वर्ष विलंबरे वर्षा होइतिले भी एठिकार चाषी माने यत्किंचित उपाय तला पकाई सारिथिले। तेबे लुणी बन्या जोगु उठिथिबा तला नष्ट होइजिबा आशंका रहिछि। एबे चाषींक पाखरे रोइबाकु धान बिहन नाही। एहाकु नै एबे चाषींक मुंडरे चड़क पड़िछि। पूर्व वर्षर प्राकृतिक विपद ठारू एही कष्ट बळी पड़िछि। ए संपर्क में पूर्वर बालियापाल तहसीलदार को अवगत करा जायतिले मध्य कौनसी पदक्षेप ग्रहण करा जाय नथिबारु चाषी मानकु एही भली दुर्दशा भोगिबाकु पड़ुथिबा अभियोग होइछि। ए नै प्रशासन पक्षरु तुरंत प्रतिकार व्यवस्था पदक्षेप ग्रहण करा नगले आगामी दिन में धान मुठे मिलिब नाही बोली चाषी माने मत पोषण करछन्ति। लुणा जमीर चाष होता है, जेटा मिठा ऐसे चाष होता है, लुणा बाहरी चलुता है। लुणा जमी लुणारू जल जल भी लुणा जल बाहरी पारुनी बर्तमान चारिटा घेरी कर बाड़ी जीव के बाटा एमती समस्या है। तेणु आम भी चारिआडे कलेक्टर तहसीलदार आरआई समस्त जड़े कथा भी कहीं नहीं बुझिले ना। सुवर्णरेखा नदीर कड़े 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 एमती बोलिकी घेरी रास्ता और बाढ़ कर चाष जमी नदी पोखरी बंध और बाढ़ जहाँफल बर्तमान चाषी ता भर को कौन पशि पाना जो पानी गुड़ा पूर्व लुणा पानी पशिला ये पूर्णिमा अमावस्या कटाल अमावस्या ये जो पानी आसूला लुणा से लुणा जमी ता भर जमी अच्छी और से जमी कौन प्रकार से पानी बाहरी पारना जहाँफल से जमी लुणा पानी सक कर चाष उपযোगी हो पार ना। और द्वितीय कथा चाषी जो बर्तमान बन्या पानी चाष करते कि साधारण लोक मैंने कि चाषी मैंने हल बलद कि पावर टिलर नहीं भितर जावाई रास्ता बंद और यहाँ फल बर्तमान समस्त चाषी 10,000 एकड़ चाषी 14 खंड मौजार चाषी मैंने सब उपकूल सुवर्णरेखा कूल कूल अच्छा से चाष कर पाना हईराण होती। ए बाबद अनेक थर कलेक्टर को देले ग्रीवांस देले तहसीलदार को जनइले आरटी एक्टर मागिचु जे केते झिली होती कौन होती से बाबद केते राजस्व आदाय से बाबद 2 मास भी तहसीलदार दौना आरआई जानते से धीरे धीरे माने बरंग संख्या बढ़ी चली बर्तमान 500 ରୁ 600 खंड चिंगड़ी झिली बर्तमान तमाम एरिया भितर हो गलानी जहाँफल बर्तमान चाषी संपूर्ण भाव आउ चिंता किसी करें से चाष कर मुंडर हाथ दे बस अवस्था है।